टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट अबाउट बर्ड्स। फैक्ट नंबर 1, एक गिद्ध एक हिरन को मारकर उसे साथ लेकर उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 2, उल्लू अपनी गर्दन को अधिकतम 270 डिग्री तक घुमा सकता है। फैक्ट नंबर 3, विश्व की सबसे लंबी प्रवास यात्रा करने वाली चिड़िया आर्कटिक टर्न है। यह आर्कटिक से अंटार्कटिका तक 11,222 किलोमीटर की यात्रा करती है। फैक्ट नंबर 4, फिलीपींस में पाए जाने वाले बोया पक्षी प्रकाश में रहने का इतना ज्यादा शौकीन होता है कि अपने घोंसले के चारों ओर जुगनू भरकर लटका देता है। फैक्ट नंबर 5, एडियन कोंडर एक ऐसा पक्षी है जिसके पंख दुनिया की सब प्रजातियों के पंखों से लंबे होते हैं। इनकी लंबाई लगभग 3.2 मीटर होती है।